देखो जैसे ही बिल्ली के पीछे एक खीरे को रखा जाता है तो वो उसे देखकर डर कर उछल पड़ती है, लेकिन क्यों? वैसे तो बिल्ली की सबसे गहरी दुश्मनी कुत्ते के साथ होती है, लेकिन एक रिसर्च से ये पता चला है कि बिल्ली को खीरे से नहीं बल्कि सांप से डर लगता है। इसीलिए जब बिल्ली खीरे को एक नजर में देखती है तो वो उसे सांप की तरह दिखाई देता है, जिसे देखकर वो डर कर उछल पड़ती है। ऐसा हर बिल्ली के साथ होता है और सांप चाहे जितनी भी तेजी से बिल्ली पर अटैक करे, बिल्ली उससे हर बार बच जाएगी, क्योंकि जहां सांप का रिएक्शन टाइम 40 से 70 मिली सेकंड होता है, वहीं बिल्ली का रिएक्शन टाइम 20 से 70 मिली सेकंड के बीच होता है।